हेलो जी। तो दोस्तों आपकी डिमांड पे सनक्सिन वर्ल्ड 150 लेके आ गए हैं। हम इसको भी ओपन करेंगे। इस बॉक्स को ओपन करते हैं तो आपको यहाँ पर सबसे छोटा फ़ोन दिखाई देगा, सेम एप्पल की कॉपी का। देख सकते हो एप्पल की तरह फ़ोन है और डिस्प्ले भी देख सकते हो, ये ओपन भी होता है और बैटरी भी काफ़ी चलती है। छोटा फ़ोन है। अगर आपको ज़रूरत हो तो हमारी दुकान विजिट कीजिए और ऐसी वीडियो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए हमारे चैनल।